हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आकाश सोनी और आप देख रहे हैं नॉलेज बर्ग। आज हम डिस्कस करेंगे मध्य प्रदेश में हुई रिसेंट ट्रेजेडी कफ साइरप ट्रेजेडी के बारे में, जिसमें कफ साइरप में कुछ कंटेमिनेटेड केमिकल मिलने के कारण 16 बच्चों की जान गई, जिसमें से 14 मध्य प्रदेश से थे। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले से थे। तो इस ट्रेजेडी के पीछे किस केमिकल का हाथ था, ये आखिर किसकी लापरवाही से हुआ, गवर्नमेंट ने इसमें क्या स्टेप्स लिए और हम इस बारे में क्या प्रिकॉशंस ले सकते हैं, इस बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पहले जानते हैं असल में हुआ क्या है। असल में हुआ यह है कि मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले के एक डॉक्टर हैं, डॉक्टर प्रवीण सोनी। उनने कुछ बच्चों को, जैसा कि वेदर चल रहा है सर्दी बुखार का, ठंडा गर्म वेदर चल रहा है, इसकी वजह से बच्चों में, छोटे बच्चों में सर्दी वगैरह की बहुत प्रॉब्लम है। इस वजह से वो डॉक्टर पास जाते हैं। उन डॉक्टर ने कफ साइरप प्रिस्क्राइब किया। वो कफ साइरप प्रिस्क्राइब किया था कोल्ड रिफ नाम का कफ साइरप। तो इस कफ साइरप में एक डीईजी करके केमिकल होता है। ये डीईजी केमिकल डाई इथाइलिन ग्लाइकोल करके ये केमिकल है। ये केमिकल बेसिकली मशीनों में एज ए रेफ्रिजरेंट और एज ए लुब्रिकेंट यूज किया जाता है। तो ये जो कफ साइरप है, इसमें ये केमिकल परमिसिबल लिमिट के बहुत ऊपर पहुंच गया था और इस वजह से क्या हुआ है कि बच्चों की जान चली गई है। कुछ बच्चे बेहद गंभीर रूप से बीमार हो गए हैं, उनकी किडनी फेल हो गई है। इसमें बहुत ही अजीब लक्षण आते हैं। तो हम डिस्कस करेंगे कि आखिर डीईजी होता क्या है। तो हम जानेंगे डीईजी केमिकल क्या है। ये डाइएथिलीन ग्लाइकोल है। ये एक इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट है। इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट मतलब इंडस्ट्रियल केमिकल है, जिसका यूज किया जाता है एंटी रेफ्रिजरेंट, मतलब जिससे चीजें जमती नहीं है। इसको मिलाने से उनका रेफ्रिजरेंट पॉइंट होता है वो बहुत नीचे चला जाता है, तो चीजें जमती नहीं है। और ब्रेक फ्लूइड्स, जो ब्रेक फ्लूइड्स होते हैं, जो ब्रेक को कंट्रोल करने के लिए फ्लूइड्स यूज होते हैं, उसमें इसका यूज किया जाता है। इस केमिकल के कारण क्या होता है, वॉमिटिंग होती है, एब्डोमेन पेट में दर्द होता है, किडनी में इंफेक्शन या फेलियर हो जाता है, किडनी फेल हो जाती है, मिर्गी के दौरे पड़ने लगते हैं, इवन डेथ तक हो जाती है इसके ओवरडोज से। जो अभी हो रहा है, बच्चों की डेथ क्यों हुई, इस केमिकल के ओवरडोज से। ये सिमिलर इंसिडेंट ये पहले भी हो चुका है, कहा, जाम्बिया में और उज्बेकिस्तान में। जाम्बिया में लगभग 66 बच्चों की जान गई थी इसी केमिकल के कारण, और उज्बेकिस्तान में लगभग लगभग आई थिंक, जितना मुझे रिमेम्बर है, 18 बच्चों की जान गई थी। ऐसा क्यों हो रहा है कि बार बार सेम इंसिडेंट हो रहा है? ये असल में फैक्ट्री की नेग्लिजेंस, फैक्ट्री एडमिनिस्ट्रेशन की नेग्लिजेंस से ही होता है और भुगतना आम जनता को पड़ता है। जब कुल 2 बच्चों की मौत हुई थी, तब मध्य प्रदेश ने एक एसआईटी गठित की और इस एसआईटी गठित करने के बाद डॉक्टर प्रवीण सोनी, जो छतरपुर के डॉक्टर थे, सीनियर डॉक्टर थे, उनको अरेस्ट किया और एसआईटी फॉर्म करके इन्वेस्टिगेशन किया गया और कोल्ड रिफ साइरप का लैब टेस्ट कराया गया। उस लैब टेस्ट में यह पाया गया कि जो डीईजी की मात्रा थी उसमें, वो 46 से 48% तक हाइक कर चुकी थी। जबकि परमिसिबल लिमिट जो गवर्नमेंट बोलती है, यदि मशीन वगैरह से उसमें जाता भी है तो 0.01% से क्रॉस नहीं होनी चाहिए। ये इतना सेफ लेवल होता है, मतलब इससे कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं आएगी बॉडी में। वैसे ये भी बहुत एक तरीके से पॉइजनस हो सकता है, पर फिर भी 0.01 की एक लिमिट दे दी गई कि मशीन में यूज होता है तो वो जा सकता है। पर ये पहुंच गया 46 से 48%। इसकी वजह से क्या हुआ, बच्चों की किडनी फेल हो गई और उनकी डेथ हो गई। जब ये हो गया, उसके बाद जब 2 बच्चों की डेथ हुई, तब गवर्नमेंट ने क्या किया, जो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट है इंडिया में, उसके आर्टिकल 27A, सेक्शन 27A के अंदर जो एक्ट वायलेशन हुआ था, उसके अंदर डॉक्टर और मैन्युफैक्चरर्स को अरेस्ट किया जाता है। और इस एक्ट के अंदर क्या बोला जाता है कि यदि कोई
ऐसा ड्रग जो एडल्ट्रेटेड है या सब स्टैंडर्ड का है, यदि वो उसको मैन्युफैक्चर करते हुए, प्रोवाइड कराते हुए या प्रिस्क्राइब कराते हुए पकड़ा जाता है, तो उसको 10 साल की जेल और जुर्माना का भुगतान करना होगा। 3 स्टेट्स मध्य प्रदेश, तमिलनाडु एंड केरला, इनने सबसे पहले स्टेप लिया और इस कफ साइरप को बैन किया। उसके बाद मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने 4 अक्टूबर को 4 लाख का कंपनसेशन बच्चों को दिया या उनकी फैमिली वालों को दिया और कहा कि जो अभी अफेक्टेड बच्चे हैं उनके ट्रीटमेंट का सारा खर्च मध्य प्रदेश सरकार उठाएगी। इसके बाद सेंट्रल हेल्थ एडवाइस मिनिस्ट्री ने एक एडवाइजरी दी कि भाई जो सेफ प्रिकॉशन वाले फार्मा साइरप हैं उनका यूज करो और दूसरे साइरप यूज मत करो। और अभी एक नई एडवाइजरी भी आई है, उसके बारे में आपको बाद में बताएंगे। इसके कारण क्या हुआ है कि आम जनता में ड्रग्स के यूज को लेकर एक अवेयरनेस बढ़ रही है और उनके रेगुलेशन के लिए डिमांड बढ़ रही है कि भाई और रेगुलेट करो इनको, क्योंकि डॉक्टर के पास इतनी फुर्सत तो है नहीं कि वो बैठ के पहले चेक करेगा ड्रग इफेक्टिव है नहीं है, वो तो ऊपर के कंपोजिशन पर ध्यान देगा और प्रिस्क्राइब करेगा। अब ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि उनको आईएस सर्टिफाइड करना है और फिर मार्केट में जाना है। अब वो कैसा जा रहा है वो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी कंट्रोल करना, ना कि किसी डॉक्टर की। ये एडवाइजरी है जो गवर्नमेंट ने जारी की है। इस एडवाइजरी में गवर्नमेंट ने बोला है कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ साइरप मत दिया करो, उनको कफ साइरप प्रिस्क्राइब ही मत करो क्योंकि वो बहुत वल्नरेबल होते हैं। दूसरा जो बोला है कि यदि आप 5 साल के बच्चे को कफ साइरप देते हैं, 5 साल या उसके आसपास के बच्चों को, तो उनको एक विशेष मेडिकल कंडीशन में और ऑब्जर्वेशन में देना चाहिए, उनको ऐसे फ्री हैंडेड नहीं देना चाहिए। दूसरा गवर्नमेंट ने बोला नॉन फार्मास्यूटिकल मेजर्स अपनाने चाहिए, जैसे भाप ले लो आप या सेल फील होने दो, ठीक है, प्रॉपर हाइड्रेशन करो बॉडी को, इनसे बच्चे को ठीक करने की कोशिश करो। छोटे बच्चों को उनको ज्यादा फार्मास्यूटिकल आइटम्स मत दो। इस पूरी वीडियो का सार यह निकलता है कि मध्य प्रदेश में जो अभी ट्रेजेडी हुई है, यह कहीं ना कहीं हमको अवेयर करती है कि बार बार ये ट्रेजेडी होती क्यों है, और ये सरकार की प्लस हमारी दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ऐसी ट्रेजेडी को कैसे रोक सकते हैं। ऑलवेज चेक ब्रांड, बैच नंबर एंड एक्सपायरी डेट, ये तो कंपलसरी है। गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट हमेशा बोलती है, एडवर्टाइजमेंट भी चलाती है कि दवाइयां लेने से पहले हमेशा उसकी एक्सपायरी डेट चेक कर लें और हमेशा ट्रस्टेड फार्मास्यूटिकल कंपनीज का ही यूज करें। जेनरिक मेडिसिन सस्ती होती हैं और ट्रस्टेड ब्रांडेड जो ऑप्शन होते हैं अपने पास, उनमें भी जेनरिक मेडिसिन सस्ती ही मिलती हैं। अवॉइड सेल्फ मेडिकेशन, खुद से मेडिकल में जाके दवाइयां मत लो बच्चों के लिए, हमेशा डॉक्टर से प्रिस्क्राइब कराओ और फिर लो मेडिसिन उनके लिए। ये बहुत चलता है कि हमारे बच्चे को सर्दी खांसी हो गई, कफ साइरप दे दो, हमारे बच्चे को सर्दी हो गई, ये दवाई दे दो। वो डायरेक्ट मेडिकल से ही ले लेते, मेडिकल से ना लेकर डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करा के लिया जाए। और यदि कुछ भी ऊपर नीचे होता है या कुछ रिएक्शन होता है, तो जो उससे कनेक्टेड अथॉरिटी है या उसके लिए रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी है, उसको तुरंत के तुरंत कर दें, उसको उसके नॉलेज में डालें कि भाई ये इस दवाई से ये इफेक्ट आ रहा है, तो आप इसको रेगुलेट करो या इस पर कोई एक्शन लो। और हमें क्या होगा, स्ट्रॉन्गर रेगुलेशन चाहिए। हर बैच का, लगभग डेली जो बैच निकलता है उनका सबसे पहले टेस्ट होना चाहिए, क्या वो प्रॉपर सेफ है बच्चों के लिए या सेफ मेडिसिन है सभी के लिए, तभी उसको मार्केट में पास ऑन होना चाहिए, अन्यथा उसे डिस्पोज कर देना चाहिए। क्योंकि मेडिसिन आदमी बीमारी में लेता है और यदि वही कंटेमिनेटेड है, वही पॉइजन है, तो फिर कैसे काम चलेगा। लेट्स इंश्योर नो चाइल्ड डाइज, हमें पुख्ता कर लेना चाहिए कि अब अगली बार से ऐसी कोई इंसिडेंट ना हो, क्योंकि वैश्विक स्तर में हो रही है। अभी आपने देखा जाम्बिया, उज्बेकिस्तान और अब इंडिया। आखिर कब तक ऐसे बच्चे जान गंवाते रहेंगे केमिकल के कारण। तो हम इस बात को इंश्योर करें कि बच्चों को बिना प्रिस्क्रिप्शन के मेडिकल मेडिसिन न दें, कभी हैवी डोज न दें, और
सबसे जो इम्पोर्टेंट है, बच्चों को मेडिसिन से हमेशा दूर रखें, जितना हो सके उनको नेचर के करीब रखें। सेल्फ जो इम्यूनिटी आनी चाहिए वो आने दें। हर छोटी बात में बच्चों को मेडिसिन देना सही बात नहीं होती है। ये गवर्नमेंट भी बोलती है कि पहले आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए कि नॉन फार्मास्यूटिकल आइटम से आप उनको ठीक करें। तो हम आशा करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियोस और ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।